हेलो। आज की केटल कुकिंग सीरीज़ में मैं बनाऊंगी सेव सब्जी, जो बड़ी ही मज़ेदार और बहुत फटाफट बन जाती है। इसके लिए मैं ज़ीरा, थोड़ी लहसुन, लाल सूखी मिर्च और कसूरी मेथी ले रही हूँ। इसमें धनिया, मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा प्याज, टमाटो प्यूरी और एक कटोरी सेव। सबसे पहले मैं तेल डालूँ। अब मैं केटल ऑन कर रही हूँ। सबसे पहले मैं ज़ीरा डालूंगी और सूखी लाल मिर्च, लहसुन, दो मिनट इसको फ्राई करूंगी। ज़ीरा लहसुन फ्राई हो चुका है। अभी मैं प्याज डालूंगी। प्याज ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करूंगी। केटल ज़्यादा हीट होने से ऑटो कट ऑफ हो जाती है। प्याज लहसुन फ्राई हो चुका, ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अभी मैं टमाटो प्यूरी डाल रही हूँ। फ्रेश टमाटर भी काट के बना सकते हैं, प्यूरी बना के, लेकिन मैं रेडीमेड वाली यूज़ कर रही हूँ। तो मसाले में मैं पानी डाल के डालूँगी, जैसे मसाले जले ना। थोड़ी अच्छी लहसुन की खुशबू आ रही है। थोड़ा सा नमक डालूंगी। और 5 मिनट के लिए मैं ढक दूँगी, जैसे टमाटर का कच्चापन चला जाए। 5 मिनट हो गए, मैं चेक करती हूँ। अभी मैं कसूरी मेथी डालूँगी। पानी डाल, जैसे मसाला पानी उबल जाएगा, मैं सेव डाल दूँगी। ढक दूँगी। 5 मिनट हो गए, मसाला उबल गया। अभी मैं सेव डाल दूँ। तो मैं केटल ऑफ कर रही हूँ। 5 मिनट ढक के दम पे रखूँगी। अब मैं चेक करती हूँ। करी थिक हो गई है। अब मैं सर्व करूँगी। कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से रख सकते हैं। आपको और पतला चाहिए तो ज़्यादा पानी डालें। थिक रखनी है रोटी या पराठे के साथ खाने। आपको पसंद आया हो तो ज़रूर ट्राई करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।